Finally, PR card is here, man. मैं हूं मनिंदर, फायर अलार्म टेक्नीशियन इन कनाडा। आज सैटरडे था इसलिए मेरे काम की छुट्टी थी, तो मैंने सोचा क्यों ना मेल बॉक्स चेक कर लिया जाए। आज मौसम थोड़ा ठंडा था और हल्की हल्की स्नोफॉल भी हो रही थी। एंड गेस व्हाट, मुझे मेल बॉक्स में क्या मिला होगा। किसी का टाइम लोग ताने सीखे कस दे। Finally, PR card is here, man. कनाडा में सी फिशिंग बंगला कितने का है जी? तू मेरा सैमसंग का नंबर ली।